our journey. So to kick things start, Dr. Goenka, we must begin with you, your insights about your diverse career. You are an author, coach, TEDx speaker, certified master trainer and entrepreneur. So could you please share your journey, how your journey began, and is there any pivotal movement that shaped your approach towards your business, basically? So guys, good morning. Good morning, sir. Hello, good morning. How are you? अच्छा आप में से कितने लोगों को मतलब है एंटरप्रेन्योरशिप से? How many of you are interested in entrepreneurship? किसी को भी नहीं? अच्छा दो चार छः बारह पंद्रह. So the point I'm trying to tell you is कि देश के अंदर जो एंटरप्रेन्योरशिप पढ़ाता है वो एंटरप्रेन्योर है नहीं, और जो एंटरप्रेन्योर है वो एंटरप्रेन्योरशिप पढ़ाता नहीं. Yes or no? और एंटरप्रेन्योरशिप ये शब्द कहां से आया? कैन यू प्लीज हेल्प मी टू अंडरस्टैंड, ये जो वर्ड है एंटरप्रेन्योरशिप ये कहां से आया? गाइस कैन यू प्लीज हेल्प मी, मैम, एनीवन इन दिस रूम, ये जो शब्द है एंटरप्रेन्योरशिप ये कहां से आया? कुछ बोल सकते हो? ग्रीक है, फ्रेंच है, पोर्चुगीज है, कहीं से तो आया होगा एक शब्द. एनीवन एनी नॉलेज, कैन यू प्लीज रेज योर हैंड? हां जी, can you please raise your hand sir so that I could know ki kinko pata hai. So please don't worry, right wrong to main theek kar hi dunga, that is what my job is. So, but please help me ki anyone has any idea ki ye shabd kahan se aaya? Yes ma'am, French. It's a French. Yes sir. Yes ma'am, just taking a while, it's a French word. Koi baat nahi, while to koi dikkat nahi na, sabse badi baat hai. Why I'm asking you this question and why I'm trying to motivate you is कि first of all यदि हमें business करना है या हमने कोई काम करना है तो हमें conviction तो कि कहाँ से करना है. तो ये जो शब्द entrepreneurship ना तो ये French है ना ये Portuguese है, ये शब्द आया संस्कृत से. और इसका मतलब क्या है? Entrepreneurship का जो मतलब है संस्कृत में, that is called अंतः प्रेरणा. Inner voice is all entrepreneurship. Whenever one start a business, till the time you are yourself not convinced ki ye kaam theek hoga, and that is where it goes wrong. So meri jo kahani hai to main batai dunga in time to come, but what I am trying to tell you guys is ye jo aaj ka time hai, as you are talking in 23-24 which is going to come after one month, ye ek aisa time hai ki mere ko lagta hai ki business ke liye isse badhiya koi opportunity nahi aur koi acha time nahi. So give a good round of applause to Madam Akriti Rawal. आपके बारे में सब कुछ सबने सुन लिया है और आप फिश टैंक में गई, वो फिश टैंक उसमें गई भी है. देखो मैंने आधा नाम दे दिया ना, फिश ले दिया, शार्क की जगह फिश ले दिया, छोटा वर्जन ले दिया, पर ये बड़े वर्जन में गई. सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू आस्क यू कि प्लीज लेट अस अंडरस्टैंड कि आप में से जिन लोगों ने कहा कि दे आर इंटरेस्टेड इन एंटरप्रेन्योरशिप, व्हाट डू दे अंडरस्टैंड ऑन दिस. एक और बात है, कोई भी पैनल जब डिस्कशन होता है इसके दो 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 वेरिएंट है. एक तो जो है जो यहां बैठे हैं ये आपको ज्ञान देके चले जाए और आप भटकते रहे कि पता नहीं क्या बोला, बोर कर दिया, ऐसा हो गया. एक दूसरा है कि वी शुड हैव एन इंटरेक्टिव सेशन. So I request my both the panelists, ki with me what we do, we try to help you whatever questions you have in your mind. As far as our journey is concerned, hum life mein kuch kuch kaam kar kar yahan tak aaye. So for example, maine alag alag factories sambhali hain, uske baad 2006 mein laga ki main nahi karunga, so I became a teacher and I started getting into coaching and training and I go to multiple countries, speak multiple languages and I train to multiple organizations in India and outside India. फिर दो साल पहले एक मौका मिला मुझे as a speaker to speak on drones. And within 2 years we were made to set up a drone factory and we make agriculture spraying drone. And with the grace of God, within 2 years, rather on 16th November 2023, we completed 2 years. And within 2 years, we became the largest company in the country.
So we manufacture drone, we do spraying of the drone, and I have my colleague Mittal Saab मेरे साथ में हैं, जो कि नेवी से हैं. So sir, thank you very much. और बक्सर बक्सर साथ में हैं, he is a young entrepreneur. और मेरे मित्र राजीव जी भी यहाँ पर हैं, वो भी एक entrepreneur है. और हम सब लोगों ने ड्रोन क्षेत्र में, देखिए मैं आपको जो एंटरप्रेन्योरशिप की बात है, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज का जो टाइम है ये अकेले काम करने का नहीं. यू नीड पार्टनर्स, यू नीड गुड फ्रेंड्स, यू नीड लाइक माइंडेड पीपल. क्योंकि किसी की एक्सपर्टीज फाइनेंस में है, किसी की टेक्नोलॉजी में, किसी की मार्केटिंग में, सबका अलग अलग एरिया है. फॉर एग्जाम्पल, हमने ड्रोन बनाया, ड्रोन को बेचना शुरू किया, वी क्रिएटेड एंटरप्रेन्योरशिप, वी क्रिएटेड मेनी एंटरप्रेन्योर्स, वी हैड अ वेरी सक्सेस मेनी सक्सेसफुल स्टोरी. क्या खाली पैसे कमाना है या इसके साथ और कुछ मिला हुआ. तो इफ आई कम टू ड्रोन, आई स्टार्टेड दिस इंडस्ट्री फॉर अ सोशल एंगल. वाई? क्योंकि ड्रोन से जब आप पानी छिड़कते हैं खेत के अंदर, तो खेत के अंदर 200 लीटर पानी लगता है. यदि आप ट्रेडिशनल तरीके से करते हैं, ड्रोन से खाली 10 लीटर पानी लगता है, तो इट सेव 90% ऑफ वाटर. एक आदमी जब हाथ से दवाई छिड़कता है, इट टेक 6 आवर्स. ड्रोन से खाली 6 मिनट का काम होता है, तो हम कहते हैं 6 घंटे का काम 6 मिनटों में. दूसरा, जब दवाई आप छिड़कते हैं तो 25-30% कम लगती है. एक्यूरेट स्प्रेइंग है. हम बचपन से सुनते हैं कि अमेरिका में कोई 2,000 एकड़ कर रहा है, कोई 5,000 एकड़ कर रहा है, ऑस्ट्रेलिया में 10,000 एकड़ कर रहा है, न्यूजीलैंड में 3,000. भारत में क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि यूज ऑफ टेक्नोलॉजी नहीं. भारत में फॉर लास्ट 70 इयर्स जब भी फार्मर्स की बात आई, तो ये कहा गया कि इनको सब्सिडी दे दो, इनका बैंक लोन माफ कर दो, इनका कर्जा माफ कर दो, ये तो बेचारे हैं, ये तो. हमने उनको उस नजर से देखा. विद अ न्यू लीडरशिप, what has happened? They say no, subsidy loan बात की बात है, main बात है how do we upgrade them with the technology. नई machines, नई technology, नए invention कैसे है? That is how the whole program started on drone. तीन इसके पीछे इससे बड़े social angle हैं कि भारत में 58,000 farmer die due to snake bites in farmland. जब crop 4 feet से ऊंची होती है, तो जो ground है वो ठंडा होता है. जब ground ठंडा होता है, तो snakes या जितने भी जानवर बाहर आते हैं and it do the snake biting. In India, more than 4 lakh people get infected due to the inhale of pesticides. जो दवाइयां खेतों में छिड़की जाती थी, वेरी हार्मफुल. सो उसके इन्हेल से 4 लाख लोग बीमार होते हैं. एंड थर्ड एंगल ये है कि जो गांव का यूथ है, वो घर इसके लिए छोड़ता है कि मैं शहर जाऊंगा, पैसे कमाऊंगा, एंड आई विल टेक केयर ऑफ द फैमिली. ये करते करते 40 इयर्स का हो जाता है. और जब अपने पेरेंट्स को पैसे देने लायक होता है, that time he became 45. जब वो 45 का होता है, तब तक पेरेंट्स नहीं रहते हैं. फिर उनको गंगा जी, गया जी, हरिद्वार, बनारस, गढ़गंगा, उनको मूर्तियों के माध्यम से खोजता रहता है. सो वी क्रिएटेड अ प्रोग्राम वेयर यूथ गेट सेलेक्टेड, वी गिव देम ड्रोन, वी गिव देम ट्रेनिंग, वी गिव देम जॉब इन हिज ओन विलेज, ताकि वो अपने महीने का 25,000 rupees टू 80,000 rupees अपने गांव में कमा सके. एंड फ्रॉम अ विलेज पर्सपेक्टिव, 25,000 rupees इज नॉट अ बैड मनी. Also, I want to tell all of you guys, money is not a dirty language. We all need to understand ki why money is required in our lifetime. So that's what we have been doing in my lifespan, and that's what I have been doing it. Training ka bhi kaam kiya, to usme 10 lakh bachcho ko padhaya, books likhi, alag alag corporations ki training kari, schools banaya, Goenka public schools. So we are able to create so many different models. We also run an ashram where adopted 50 children. We adopt a child when he, she, 3-year-old, keep them for 22 years. जब बच्चे 25 साल के हो जाते हैं, उनको अच्छे स्कूल्स में भेजते हैं, कॉलेजेस में भेजते हैं. हमने देश को 3 डॉक्टर दिए, CA, CS इंजीनियर तो हमने बहुत दिए. So what I'm trying to say कि whatever you want to do in life, there has to be angle and there has to be a purpose behind it. If you ask my friend and my brother Mr. Mittal, you ask him. Whenever I meet him and whenever we tend trying to do drone business, we say, "Nay, what value we can add to human being?" हम training भी करें, भारत की सबसे best training करें, because drone is a flying machine. It is like an aeroplane.
और एरोप्लेन में क्या होता है, यदि आपको दिल्ली से बॉम्बे जाना हो तो आप सोचते नहीं है कि मेरा प्लेन क्रैश होगा या मैं नहीं पहुंचूंगा, यू आर वेरी श्योर अबाउट इट. सो वी आर गोइंग टू डू दैट क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग. वी जस्ट साइंड एन एमओयू विद भारती भवन एंड वी आर गोइंग टू डू द ड्रोन ट्रेनिंग हियर. सो माय फर्स्ट मैसेज टू ऑल ऑफ यू, ऑल ऑफ यू गाइस, आप में से जो जो लोग भी एंटरप्रेन्योरशिप में इंटरेस्टेड है, चाहे वो अपना काम करना चाहे, चाहे वो अपना कुछ नया वेंचर क्रिएट करना चाहे, या उनको लगता है कि यार मेरे को वेंचर में कैसे करूं मुझे मालूम नहीं है, तो इस समय हम तीन लोग यहां बैठे हैं और इनके बिहार पे इनसे बिना पूछे कि मैम तो आपके सामने आई है, आप कह सकते हो सर इनसे आपने हो सकता है पहले सेटिंग कर ली हो, पर इनके साथ मैं तीनों के बिहार पे बोलता हूं कि आपको यदि कोई भी हेल्प चाहिए हमसे टू स्टार्ट अ बिजनेस, वी विल कम आउट एंड वी विल ट्राई टू हेल्प यू. पर यदि आपको कोई बिजनेस सीखना है या आपको उसके अंदर काम करना है, सो यू नीड टू विजिट देम. सो फॉर एग्जांपल यू कैन विजिट टू हर फैक्ट्री और हर ऑर्गेनाइजेशन, यू कैन डू द सेम विद मैडम रावल एंड आई एम श्योर वी कैन गिव यू द डिजायर्ड रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन. देन यू अंडरस्टैंड कि बहुत बिजनेस क्या होता है. ऑल्सो आई वॉन्ट टू टेल यू गाइस कि देयर इज नो आइडिया विच इज रॉन्ग और राइट, एवरी आइडिया इज अ ग्रेट आइडिया. रिसर्च ये कहती है कि जब भी कोई नया आइडिया आता है वो एक साथ 6 लाख लोगों के दिमाग में आता है. कितने? 6 लाख लोगों के दिमाग में आता है. 5,99,999 पीपल विल से हाँ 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 मुझे भी आया था. ओनली 1% एक्ट. दैट इज हाउ मोबाइल केम, दैट इज हाउ वीडियोस केम, दैट इज हाउ सो मेनी थिंग्स केम इन टू एग्जिस्टेंस बिकॉज 1% बिलीव दैट यस दिस इज पॉसिबल. And we are all going to speak to you from our own experience. कि ड्रोन हमने बनाया, I knew nothing about drone, but we were convinced that yes, this is going to be the future. And you see today's time, every single person. As I was walking into your into Bhavan today morning, I got a news from PMO that on 15th of August 2023, PMO announced that he will bring in 15,000 drones to be given to ladies. At free of cost, we'll train them and we will make them to live their own livelihood. It is for the first time in the history of India कि कोई स्कीम 15 अगस्त को अनाउंस हुई और 103 दिन के अंदर वो ग्राउंड पे इंप्लीमेंट हो गई. एंटरप्रेन्योरशिप इज ऑल अबाउट लीडरशिप. इफ यू हैव एन आइडिया प्लीज बिलीव इन योर आइडिया, work on your idea and go to next level. Also, I want to tell you all of you guys, यदि आप में से किसी के पास कोई आइडिया है, कोई अच्छा बिजनेस अपॉर्चुनिटी है और आपको लगता है कि इस आइडिया के लिए मेरे को इन चीजों की कमी है, मुझे पैसा चाहिए या मुझे काम सीखना है या मुझे मार्केटिंग सीखना है, we will help you out. We have enough budget in our kitty, जहां तक 2 करोड़ रुपए तक का फंड किसी भी इंडिविजुअल को दिया जा सकता है. पर ये जो बजट है ये काम के लिए दिया जाएगा, ना कि नोकिया खरीदने के लिए या एप्पल खरीदने के लिए, या आपने कहा जी मुझे एप्पल की वॉच चाहिए, उसके लिए नहीं मिलेगा. सो इफ एनी वन ऑफ यू हैव एनी बिजनेस आइडिया, यू आर मोर देन वेलकम टू कम टू अस. सो दैट इज व्हाट आई वुड लाइक टू अनाउंस हियर ऑन दिस प्लेटफॉर्म ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप. यदि आपके पास आइडिया है, आपके पास प्लान है और आपको किसी भी चीज की कमी है, वी विल ट्राई टू हेल्प यू एंड टेक यू टू नेक्स्ट लेवल. I hope this is what I wanted to say. So thank you very much, and I give it the mic to madam so that she can speak on this. Is it all right? Yes. Yeah, introduce her. Hello, so please be ready with your question, and we would be happy to answer your question. Just a moment. I would like to request Principal Ma'am to welcome.